का आज देसी क्यों, उस उस क्यों, क्यों थोड़े से ड्राई फ्रूट फूर, फूर्ट, फ्रूट्स लैची पाउडर अस आटा पहले गुन लिया है दो एक कप आटा गुन् लिया इसका कर पहले रोटी बनावगी तो पराठा बनावे पराठा बनावे बना तो चूरी अच्छी बनती है सॉफ्ट बनती है अच्छी चंकी तरह घ्यो ला थोड़ा मोटा पराठा बनावे बच्चे माँ हर माँ चाहूँगी कि मेरे बच्चे को अच्छा अच्छा खावे हैल्दी होल्दी खाना मिले कैलशियम प्रोटीन आयरन सब कुछ होाने इस करके बच्चे घ्यो देना भी बहुत जरूरी है फैट भी होनी चाहिए बच्चे इससे अच्छ अूरी बना रहे देसी घ्यो की बहुत ही टेस्टी और बहुत अच्छी बनती हैल्दी बनती है थोड़ा घ्यो ला के चं तरह अच्छा सॉफ्ट परौठा बनावेंगे इधर उधर करके थोड़ा मोटा ही बनावे गर्म हो चुका है पराठा चवे चा लेंगे साढ़े पराठे बन चुके हैं बना ले ऐसे पराठे बना ले तीन चार जिन्हें भी जरूरत है चूरी बनानी उन्हें बना सकते हो गर्म गर्म ही चूरी बनती है थोड़ा गर्म गर्म पराठे हैं, थोड़ा ऐसे तो तोड़ के चूरी बना लेंगे वैसे तो रोटी भी बना हैं पर सॉफ्ट बन पराठा बना के बनाओ तो सॉफ्ट बन दी सारे पराठे इधर ही तोड़ लेंगे ऐसे सारे पराठे तोड़ लिये हम थोड़ा ऐसे चंगी तरह थाना मसल के मल के बिल्कुल ऐसे चूरे जैसे बना लेंगे चूरमा बोलते हैं जो चूरी इसलिए बनती है चूरमा ऐसे बिल्कुल बना लेंगे थोड़ा थोड़े -थोड़ घ्यो पाने जावे और उसमें मसलते जावे वैसे तो रोटी भी बना सकते वैसे तो घ्यो और चीनी और रोटी तीनों चीज़ों बनती है बच्चों वास्ते बनाने ड्राई फ्रूट बच्चों को अच्छे लगते दे। थोड़ा देखने बच्चे अच्छे लगते दे। देखने तो फिर खाते है बच्चे इस करके थोड़ा ड्राई फ्रूट भी पा देने थोड़ा इलायची पाउडर फ्लेवर वास्ते जिन्ना घ्यो पाओगे ओनी सॉफ्ट दी है तीन चार चम्मच अभी पा चुके हैं प्यूरी अच्छी बन गई बिल्कुल ऐसी सॉफ्ट सॉफ्ट हो गई तो स्वाद के अनुसार तो चीनी किसी भी चीनी पा देंगे गुड़ भी पा हो गुड़ का पाउडर भी पा हो थोड़े ड्राई फ्रूट पा जाएंगे ये कलरफुल सॉफ्ट है अच्छे से मिक्स करना साड़ी चूरी बन चुकी है बिल्कुल ऐसे हो गई है इस वैसे तो ऐसा भी खा सकते पर बच्चे को देने तो आसान हो जाता बच्चे खाना थोड़े से लड्डू बना लेंगे सी। बच्चे फिर आसानी ना खा सकते इंदा करके लड्डू छोटे बड़े जो भी तुम तो बना सकते ऐसे बना लेंगे ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਬਣਾ ਲਏ ਸਾਡਾ ਲੱਡੂ ਵਾਲਾ ਚੂਰੀ ਵਾਲਾ ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਦੀ ਚੂਰੀ ਵਾਲਾ ਟਿਫਿਨ ਰੈਡੀ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਹੈਲਦੀ ਬੰਦ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜਰੂਰ ਖਾਓ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮਿੱਠਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਖੱਟਾ ਮਿੱਠਾ ਸਭ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਮਖਾਣੇ ਦਿੱਤੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕੈਲਸ਼ੀਅਮ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੈਲਦੀ ਟਿਫਿਨ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮਾਂ ਹਰ ਮਾਂ ਚਾਹਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਹੈਲਦੀ ਟਿਫਿਨ ਖਾਵੇ ਹੈਲਦੀ ਬਣੇ ਤੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਟਿਫਿਨ ਜੇ ਡਰੈਸ ਵੀ ਸਾਡੀ पसंद आई तो लाइक करना शेयर करना कमेंट जरूर करना